ऑनलाइन ट्रेन टिकट कैसे बुकिंग करते हैं वो देखते हैं। IRCTC सॉफ्टवेयर में ट्रेन टिकट मेरी आईडी है, उसमें करते हैं। आईडी नहीं होगी तो बनाना पड़ेगा। यहाँ सेंटर सिलेक्ट करते हैं, वापी टू सुरेंद्र नगर। हमें तत्काल टिकट बुकिंग करना है। अवेलेबल है, बुक नाउ पे जाते हैं। यहाँ मोबाइल नंबर लिखते हैं। टिकट का इंश्योरेंस रखते हैं, बुक टिकट करते हैं। यहाँ कैप्चर कोड डालते हैं। नेट अमाउंट है 415। यहाँ ऑप्शन है पेमेंट के, ई वॉलेट और ये सब सॉफ्टवेयर हैं। हम यहाँ ATM से भी कर सकते हैं। हम ई वॉलेट से करते हैं, पेटीएम से। यहाँ पेटीएम नंबर डालो। पेटीएम नंबर और सबमिट। प्रोसीड टू पे। ये टिकट है। वापी टू सुरेंद्र नगर। और सेव टिकट करते हैं।